मेरा नाम मुदस्सिर हुसैन है। मैं ठट्ठी हमजा बाना तहसील कोट अद्दू जिला मुजफ्फरगढ़। एक कमरा है से टूटा पैसा आ रहा अंदर सिला पान एक गार्डर है ये सिलान है ये सिलान ये छतीरन है ये छतीरन ये सामान टूटा पाए मखीदान से सारा टूटा पाए ये जोड़ी पहिए थे एक जोड़ी है ये रोशनदान पान थे ये इन कमरे का इटा पान थे ये पतला ते कड़ा पान थे तले ये कड़िया पान थे पतला पान थे ये छतीर पान था इसमें ये छतीर है चलो ये रजाया वगैरह से ये उत्ते जरा सामान लुढ़े ये खत्म है हाँ खत्म है बाकी सामान जरा यो लोड़ी गया जाए भी ठीक है ये मुखैर इदारे को अपील करें कि साडा तावन करें इलाके दा गवर्नमेंट कोई इंतजाम नहीं किए ताकि जरा एजेंसियां वो साडा तावन करावन।